अगर आपको भी बार बार हिचकियाँ आ रही हैं और वो ठीक नहीं हो रही हैं, आपने सारे अपनी पर्सन्स को याद कर ले गए, लोग कहते हैं ना कि हिचकी आ रही जो आपको याद करता है, उनका नाम लेने के बाद जबकि हिचकी नहीं बंद हो रही है एंड वो 2-3 दिन तक लगातार चल रही है, तो आप मैकफॉस 30 एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मैकफॉस 30 की 3 ड्रॉप दैट टंग में 15-15 मिनट के गैप में लीजिए, देखिएगा आपकी हिकअप तुरंत गायब हो जाएगी। जस्ट एक ट्राई ज़रूर करिएगा।